भाई अगर तू ये रिपोर्ट नहीं दर्ज कराता तो इसकी उम्र का सर्टिफिकेट भी नहीं खुलता। तू ये रिपोर्ट नहीं दर्ज कराता तो समाज में हमारी भी इज्जत मिट्टी में नहीं मिलती। तू ये रिपोर्ट नहीं दर्ज कराता तो इतना बखेड़ा ही खड़ा नहीं होता। रेसलिंग फेडरेशन के अध्यक्ष ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ नाबालिग के यौन शोषण के मामले में लड़की के पिता ने अपने आरोप वापस ले लिए हैं। अब सबकी नजर 15 जून को आने वाली पुलिस चार्जशीट पर टिकी है, लेकिन एक विवाद रेसलर की उम्र को लेकर भी है। इस मामले में हमने उसके पिता से बात करने की कोशिश की और उसके ताऊ से भी। ये वही ताऊ जिन्होंने कहा कि हमारी भतीजी नाबालिग नहीं बल्कि बालिग है, जबकि पिता का दावा है कि मेरी बेटी नाबालिग है। जबकि 3 जून की हमारी पिछली रिपोर्ट में रेसलर के पिता ने अपने बड़े भाई के इस दावे को गलत ठहराया और पूरे मामले को आपसी रंजिश बताते हुए ये भी कहा कि बालिग बताई जाने वाली लड़की तो पहले ही मर चुकी है। मैंने सारे डॉक्यूमेंट दे रखे, आधार कार्ड, पासपोर्ट, जन्म प्रमाण पत्र, रिहायशी प्रमाण पत्र। 17 साल की है, 17 साल की होगी। मेरी इसकी पिछले 7-8 साल से हमारी नहीं बनती आपस में। इसने अपनी खुन्नस निकालने के लिए सारी चीजें कही है। नाबालिग लड़की की उम्र की पड़ताल के लिए हम पहुंचे उसके दादा दादी के घर गांव ससरौली में। वहां पर हमने उनके दादा दादी से उसकी उम्र और उसके जन्म के बारे में पूछताछ की। कैमरे पर हमसे बातचीत के दौरान रेसलर के दादा ने परिवार में किसी भी लड़की की मौत के दावे को सिरे से खारिज कर दिया। हमारे घर में तो ये 3 ही बच्चे पैदा हुए, एक अमित का, 2 सुमित का। तो ये तो कह रहे कोई बेटी मतलब ये कह रहा है ना, इसके कहने से कोई फर्क पड़ेगा। देखो मैडम, आपके बच्चा पैदा हुआ है, आपके भाई के बच्चा पैदा हुआ, 9 महीने के बाद बच्चा पैदा हुआ, तो क्या आपको पता नहीं चलेगा? जगदीश नैन ने अपनी पोती के नाबालिग होने के दावे को भी गलत ठहराया। 22/2/2004 को लगभग तकरीबन इतनी याद थी हमारे को। दीपिका का जन्म कमलेश फोकाट की नर्सिंग होम में हुआ। साथ ही रेसलर के दादा ने ब्रजभूषण शरण सिंह पर लगाए गए अपने बेटे के आरोपों को भी बेबुनियाद बताया। हर कुश्ती में इसने हमारे को कुश्ती लड़ने से पहले और कुश्ती जीतने के बाद मेरे पास हर बार फोन करा है। अगर हमारी लड़की हमारे को एक बार भी ये बता देगा, वो बच्चा तो जिसके साथ दुर्घटना घटेगी उसकी आवाज में ही कंपन आ जाएगी। बताना तो दूर की बात, समझदार आदमी से टेलीफोन पर मैसेज कर देगा अगर मेरा बच्चा तंग है। जगदीश नैन के मुताबिक 28 अप्रैल 2023 को यौन शोषण का मामला दर्ज होने के बाद उन्होंने अपने बेटे को काफी समझाया, लेकिन 2019 के रेसलिंग कंपटीशन में अपनी बेटी की हार से बौखलाकर उसने कुश्ती संघ के अध्यक्ष के खिलाफ केस दर्ज कर दिया। जब इसने फोन कराया, भाई तू ये ऐसे क्यों कर दिया था ना, रिपोर्ट बदनामी की कोई बात नहीं, जो हमारी लड़की है कुछ है नहीं, जब तू अपने आप ही उजागर कर रहा है झूठ में, तो कोई क्या असर पड़ेगा हमारे ऊपर? तो बोला अगर उसने ऐसे बयान नहीं दिया मैं उसके बोटे बना दूंगा, क्या उसे टुकड़े कर दूंगा, काट डालूंगा। हम डरे हैं भाई कोई ऐसा हादसा ना हो जाए यार, पैसा कर। रेसलर बना ब्रजभूषण सिंह शरण विवाद में सबसे ज्यादा चर्चा हुई तो नाबालिग लड़की की उम्र को लेकर। हमने दादा से उसकी उम्र के बारे में जब बात